बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टीवी या इसी तरीके से वीसीआर बनाने का काम करना यानी ये पेशा इख्तियार करना दुरुस्त है या नहीं? तो इस सिलसिले में जवाब ये है कि टीवी या वीसीआर वगैरह बनाना और ये पेशा इख्तियार करना दुरुस्त नहीं है। लेकिन अगर कोई इख्तियार कर लेता है, ये काम करता है, तो फिर ऐसी सूरत में उसकी जो उजरत होगी यानी उसके बदले में जो उसको पैसा मिलेगा वो हलाल होगा। लेकिन इस काम से बचना चाहिए। वल्लाहु आलम बिस्सवाब।